कहीं आप जाने अनजाने में अपने बच्चों को जहर तो नहीं दे रहे हो। ज़रूरी नहीं जहर की बोतल पे ऐसी खोपड़ी बनी हो या खतरे का निशान लिखा हो, कई बार वो इतनी अच्छी पैकिंग में भी आ सकता है। वैसे तो ये खांसी जुकाम की दवाई है, लेकिन मध्य प्रदेश में अभी कुछ दिन पहले 11 बच्चों की ये पीने से मौत हो गई। उसमें केमिकल था, वो अलग चीज़ थी, वो न्यूज़ वाले आपको बता देंगे। मेरा काम है ये बताना कि 2 साल से छोटे बच्चों को आपको ये कफ सिरप और कोल्ड सिरप नहीं देने चाहिए। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट को डायरेक्टिव दिए हैं। और वैसे भी ये जो दवाइयाँ हैं ये इन्फेक्शन ठीक नहीं करती हैं, ये सिर्फ खांसी को दबा देती हैं। तो खुद मेडिकल स्टोर पे जाके ये दवाइयाँ मत लिया करो, किसी अच्छे क्वालिफाइड डॉक्टर के कहने पे ही आपको ये दवाइयाँ लेनी हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें।